बाथरूम का प्लास्टर होने से पहले एक बार प्लम्बिंग ज़रूर चेक कर लीजिए, वरना बाद में टाइल्स तोड़नी पड़ सकती है। तो यहाँ आप कंसील्ड प्लम्बिंग वर्क देख सकते हैं। नीचे जो दो पाइपलाइन चल रही हैं वो एक हॉट वाटर और एक कोल्ड वाटर सप्लाई के लिए है। बीच में लगा हुआ जो ब्लैक फिटिंग कंसील्ड डाइवर्टर बॉडी है जो शावर को अदर आउटलेट्स को कंट्रोल करेगा। ऊपर जो आप पॉइंट निकले हुए देख रहे हैं उनमें शावर और हेल्थ फॉसेट कनेक्ट होंगे, और कॉर्नर में जो बड़ा पीवीसी पाइप है दिख रहा है वो सॉयल वाटर क्लोजेट आउटलेट या सॉयल पाइप है। प्लास्टर करने से पहले प्रेशर टेस्ट बहुत ज़रूरी है, करवा लीजिए और सारे आउटलेट्स लेवल को चेक कर लीजिए। एक छोटी सी चेकिंग आपको फ्यूचर के लीकेज और रिपेयर के बड़े खर्चे से बचा सकती है।